गाइस आज हम लोग आए थे हाथ धुलने। वाओ गाइस ये क्या चीज है। वाओ गाइस मछली। वाओ नाइस। और आगे देखते हैं क्या मिलता है गाइस। वाओ गाइस देखते हैं और क्या मिलता है। वाओ गाइस ये क्या चीज है। वाओ गाइस निकालते हैं इसे। वाओ गाइस गाय बहुत ही प्यारा गाय है। नाइस गाय। वाओ और आगे चलते हैं गाइस। वाओ गाइस ये क्या चीज है। इसे और निकालते हैं देखते हैं क्या चीज है। वाओ गाइस शेर। नाइस शेर। वाओ गाइस और आगे चलते देखते हैं क्या मिलता है। वाओ गाइस ये क्या चीज है गाइस। वाओ वाओ इसे खोद कर देखते हैं। वाओ गाइस नाइस हाथी। वाओ गाइस नाइस हाथी। वाओ नाइस। चलते हैं देखते हैं क्या मिलता है गाइस। वाओ गाइस ये क्या चीज है। इसे देखते हैं खोद कर ये क्या चीज है। वाओ गाइस टाइगर। नाइस टाइगर। और आगे चलते हैं देखते हैं क्या मिलता है। वाओ गाइस पक्षी। वाओ गाइस ये तो पक्षी लग रहा है। वाओ गाइस नाइस पक्षी। वाओ वाओ और आगे चलते हैं देखते हैं। देखते हैं क्या मिलता है। वाओ गाइस ये तो क्या है वही से खोदा जाता है। वाओ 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 ये गाइस। वाओ भालू। वाओ गाइस ये तो भालू है। और आगे चलते हैं और आगे चलते हैं देखते हैं क्या मिलता है गाइस। वाओ गाइस ये क्या चीज है। इसे भी खोदा जाएगा। वाओ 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 गाइस डायनासोर। वाओ नाइस। देखते क्या मिलता है गाइस। वाओ गाइस ये क्या चीज है भाई। इसे भी देखा जाएगा। वाओ गाइस ये भालू का बच्चा। वाओ नाइस। वाओ गाइस और आगे चलते हैं देखते हैं क्या मिलता है गाइस। वाओ गाइस ये क्या चीज है। वाओ वाओ इसे भी खोदा जाएगा गाइस। इसे भी निकाला जाएगा। वाओ गाइस नाइस ये तो शेर। शेर है। वाओ गाइस नाइस।